हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल। एंड इस बार हम आपके लिए लेके आए एकदम लेटेस्ट लॉन वॉशिंग मशीन। हायर लेके आ रहा है वाईफाई वॉशिंग मशीन जो आपके मोबाइल से ही कनेक्ट हो जाएगी। तो आइए ले लेते हैं सबसे पहले इसका एक लुक, और बहुत जल्द इसके लॉन्चिंग पे हम आपको बताने वाले हैं इसके सारे फीचर।